बहुत घमंड था मुझे अपनी चाहत पर, बहुत घमंड था मुझे अपनी चाहत पर, बहुत गुमान था मुझे अपनी मोहब्बत पर। और क्यों ना होता, ये दिन ब दिन साल दर साल बढ़ती जो जा रही थी। पहले प्यार से चाहत हुई, फिर चाहत से मोहब्बत, मोहब्बत से इश्क, फिर इश्क से जुनून तक का सफर तय करती जा रही थी। और सफर भी ऐसा जिसकी कोई मंजिल नहीं थी, मगर जुनून ऐसा जो खुद से भी आगे जाने की जिद कर रहा था। जुनून से आगे इसे क्या कहते हैं, शायद रूहानियत नाम है इसका, जिसमें इंसान सूरज शक्ल की हदें पार करके रूह की इबादत करने लगता है, उसे अपने महबूब के सिवा किसी और का चेहरा दिखाई नहीं देता, अजीब से नशे में रहता है, अलग सी खुमारी छाई रहती है, सारे नजारे धुंधले हो जाते हैं, बस माशूक का चेहरा दिखाई देता है। हर शय में उसकी आंखें नजर आती हैं, फिजा में चारों तरफ बस उसी का अक्स नजर आता है, बस उसी का अक्स बिखर जाता है। हर पल दिल उसके साथ का तलबगार होता है, हर लम्हा उसकी आवाज सुनने को बेकरार होता है, उसकी जुदाई में अश्कों से दोस्ती हो जाती है, उसकी जुदाई में अश्कों से दोस्ती हो जाती है, वो साहिल और मेरी जिंदगी लहरों पे मचलती कश्ती हो जाती है, वो साहिल और मेरी जिंदगी लहरों पे मचलती कश्ती हो जाती है। हर पल दिल बस उसके लिए दुआएं करने लगता है, उसे खोने से डरने लगता है, उसकी खुशी में अपनी खुशी नजर आती है, उसकी खुशी में अपनी खुशी नजर आती है, उसके गम में उदासी की बदली छा जाती है, जिंदगी उसके पसंद नापसंद के सांचे में ढल जाती है, वजूद अपनी पहचान खोने लगता है, वजूद अपनी पहचान खोने लगता है, ख्वाहिशें दरिया बन जाती है और सनम समंदर होने लगता है। ऐसा क्या करूं जो उसे अच्छा लगे, ऐसा क्या ना करूं जो उसे अच्छा ना लगे, दिल इन्हीं ख्यालों में खो जाता है। मैं कौन हूं, मेरी जिंदगी का मकसद क्या है, इन बातों की तरफ कभी ध्यान नहीं जाता है। मैं कौन हूँ, मेरी जिंदगी का मकसद क्या है, इन बातों की तरफ कभी ध्यान नहीं जाता है। मुझसे ज्यादा मुझमें उसका बसेरा हो जाता है, मुझसे ज्यादा मुझमें उसका बसेरा हो जाता है, वो मुझे चाहे न चाहे इस बात का कोई मतलब नहीं रह जाता है, वो मुझे चाहे न चाहे इस बात का कोई मतलब नहीं रह जाता है, मैं उसे ज्यादा से ज्यादा चाहूं इस कोशिश में पूरा दिन गुजर जाता, मैं उसे ज्यादा से ज्यादा चाहूं इस कोशिश में पूरा दिन गुजर जाता है, कभी ये नहीं सोचती कि उसकी चाहत में कोई कमी है, कभी ये नहीं सोचती कि उसकी चाहत में कोई कमी है, अपनी हस्ती को पल पल मिटाती मेरी ये मोहब्बत क्या लाजमी है, अपनी हस्ती को पल पल मिटाती मेरी ये मोहब्बत क्या लाजमी है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।